सो हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। मैं हूं अमित एंड आज के वीडियो में आप देख सकते हो दिस इज़ द रेड रूस्टर एग्जॉस्ट RRP स्टेलर। मेरे दोस्त के पास है कॉन्टिनेंटल GT 650, तो उस पर लगाएंगे। उसका मैंने बेसिकली ऑर्डर किया है रेस डायनेमिक्स लखनऊ से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी सारी डिटेल मैं अभी आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा। तो अगर आप ऑर्डर करना चाहते हो अपने लिए भी तो यहाँ से ऑर्डर कर सकते हो, और चाहो तो मेरा रेफरेंस दे सकते हो, आपको कुछ डिस्काउंट वगैरह मिल सकता है अगर वो देना चाहेंगे तो। बेसिकली मेरा ऐसे सच कोई उनसे कोलैबोरेशन नहीं है, बट येस दे कैन गिव यू सम डिस्काउंट। फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सो गाइज़, यहाँ पे आपको ये यूज़र इंस्टॉलेशन गाइड मिलती है रेड रूस्टर स्टेलर एग्जॉस्ट की। तो यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट जो है स्पैनर्स वगैरह की और जो टूल्स यहाँ पे लिखे हुए हैं अगर आपके पास है तो ये आप खुद ही इंस्टॉल कर सकते हो। तो इंस्टॉलेशन प्रोसेस वगैरह यहाँ पे सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है, तो चाहो तो आप इसको रीड कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको इसके साथ है। इसके साथ आपको यहाँ पे ये एग्जॉस्ट देख सकते हो। मेन चीज़ जो है वो है इसका एग्जॉस्ट। काफ़ी हैवी है और बहुत अच्छा लग रहा है। आई थिंक स्टॉक वाले से थोड़ा साइज़ में छोटा है। तो देख सकते हो ये इंसिग्निया के साथ यहाँ पे इनका रेड रूस्टर परफॉर्मेंस पावर एट प्ले एंड इंसिग्निया यहाँ पे बना हुआ है रेड रूस्टर का। तो ये काफ़ी अच्छा लुक देता है आपके पूरे एग्जॉस्ट को। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। वाओ, दिस लुक सो अमेजिंग। स्टेनलेस स्टील की पूरी इसकी एंड ये ग्लॉसी फिनिश में है, तो काफ़ी अच्छा लुक प्रोवाइड करेगा आपकी बाइक को। बहुत अच्छे से पैकिंग की हुई है, कोई स्क्रैच वगैरह कुछ चांस नहीं है इसमें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो REPIC 01620906 RH लिखा हुआ है। RH का मतलब है राइट हैंड साइड का ये एग्जॉस्ट है। तो अभी इसको साइड रख देता हूँ यहाँ पे। और इसके अलावा यहाँ पे क्या है देख लेते हैं। तो देख सकते हो ये कुछ स्क्रूज़ वगैरह हैं। 4 ये स्क्रूज़ हैं और 2 नट बोल्ट दिए हुए हैं। और इसके अलावा यहाँ पे आपको मिलता है रेड रूस्टर का ये की चेन और एक स्टिकर, रेड रूस्टर परफॉर्मेंस पावर एट प्ले। ये स्टिकर मिलता है आपको, एक की चेन मिलता है एंड 2 ये हैं प्लेट्स। ऑलराइट गाइस, सो देख सकते हो कितना शानदार दिख रहा है ये एग्जॉस्ट, रेड रूस्टर परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट पावर एट प्ले। तो ये देख सकते हो DB किलर इसके ना फिटेड है। तो Allen की इसके लिए आपको यूज़ करनी पड़ेगी, इसके साथ बंडल में नहीं आता ये चीज़। बाकी यहाँ पे देख सकते हो दिस इज़ ऑन दी लेफ्ट हैंड साइड, यहाँ पे LH लिखा हुआ है एंड ये इसका एक सीरियल नंबर होता है। एंड यहाँ से देख सकते हो ऑलमोस्ट पूरा हॉलो होता है एंड तक, और बीच में सिरामिक वूल की पूरी यहाँ पे एक थिक कोटिंग की गई होती है एंड मैश पूरा लगा हुआ है एंड काफ़ी हैवी है, हैवी ड्यूटी एग्जॉस्ट है। ऐसा कोई लाइट वेट हॉलो टाइप का नहीं है। रेड रूस्टर की यहाँ पे आप देख सकते हो लोगो दिया हुआ है, इंसिग्निया काफ़ी सही दिखता है। ये जब एग्जॉस्ट टिप पे लगता है आपकी बाइक पे तो बहुत अच्छा एक लुक प्रोवाइड करता है। ये प्लेट लगेगी नहीं इसमें दोबारा? प्लेट लगी उस साइड वाले
मतलब ये लेफ्ट का राइट होता है, राइट का लेफ्ट होता है। स्टॉप प्लेट लगानी है ना इसमें, तो पहले लगानी लेफ्ट की राइट, राइट की लेफ्ट करनी है। अच्छा, चलो आगे चलो, मैं आपको फॉलो करता हूँ।
रुक गया रुक गया लगा ले ना सुतली बम मेरे पास है भाई छोड़ना है